أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما اللهم نبئني بحقيقة الأشياء إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام علیکم. موسم، فوج، صحت، نظام کائنات اعتدال پر چل رہا ہے. زمین پر موسم کیسے تبدیل ہو رہے ہیں، یہ ایک پیچیدہ نظر آنے والا نظام ہے جو بہت سادگی اور پرکاری سے چل رہا ہے. زمین پر خط استوا سے اوپر والا حصہ، یہ خط استوا ہے، اس سے اوپر والے حصے کو اپر پول اور اس سے نیچے والے حصے کو لوئر پول کہتے ہیں. ہر چیز سفر میں ہے، ادھر کی چیز ادھر اور ادھر کی چیز ادھر. کبھی یہ موسم یہاں آ جاتے ہیں، کبھی یہاں سے وہاں آ جاتے ہیں. جیسے سردیوں میں پرندے اپنے وطن سے نقل مکانی کرتے ہوئے گرم علاقوں میں آ جاتے ہیں، اور گرمیوں کا موسم آتے ہی واپس اپنے وطن لوٹ جاتے ہیں، بالکل اسی طرح خشکی کی کیفیت جب ایک پول میں بڑھتی ہے تو مخالف پول میں تری کی کیفیت بڑھ جاتی ہے، اور جب دوسرے پول میں خشکی کی کیفیت بڑھتی ہے تو تری کی کیفیت پہلے پول میں بڑھ جاتی ہے. اس سارے عمل کے دوران قدرت کی کیفیت کو اس کی اعتدالی لمٹ سے تجاوز نہیں کرنے دیتی. یہ دونوں سسٹم برابر برابر چلتے رہتے ہیں، یہ خشکی اور یہ سردی، اس کا ایک جوڑا ہے. یہ پیلا رنگ گرمی کو انڈیکیٹ کر رہا ہے، اور یہ نیلا رنگ تری کو، رطوبت کو انڈیکیٹ کر رہا ہے. ان کا ایک جوڑا ہے، یہ اپنے راستے پہ گھوم رہی ہے، اور یہ دوسرا سیٹ سرخ اور سیاہ، یہ بالکل اس کے متوازی اپنے راستے پر چل رہا ہے. دونوں ایک دوسرے کے راستے میں رکاوٹ نہیں ڈالتی ہیں. دونوں کے راستے الگ الگ ہیں، لیکن حرکت متوازی رہتے ہوئے بھی ہمیں سائیڈ سے دیکھنے پر ایک ہی جگہ پر نظر آتی ہیں. بالکل ایسے ہی جیسے انسان کے دو پاؤں ہیں، دونوں باری باری حرکت کرتے ہیں، سفر طے ہوتا رہتا ہے. دونوں کے اوپر کچھ آزادیاں بھی ہیں، کچھ پابندیاں بھی ہیں. اس کو غور کر لیں، جب آپ کو اس کی سمجھ آ جائے گی تو بہت سارے آپ کے مسائل خود بخود ہی حل ہو جائیں گے. جب اپر پول میں، یہ اپر پول ہے، اس میں یہ موسم چل رہا ہوتا ہے جو سبز رنگ سے لکھا گیا ہے، اسی وقت اس کے متبادل لوئر پول میں یہ ماہ چل رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر مئی اور جون، ان میں اپر پول میں اگر سخت گرمیاں ہوں تو انہی دنوں میں اس کے بالمقابل لوئر پول میں نومبر اور دسمبر کا موسم چل رہا ہوتا ہے. ادھر سے جب گرمی ہوتی ہے تو تری لوئر پول میں اکٹھی ہو جاتی ہے. جب اپر پول میں خشکی ہوتی ہے، لوئر پول میں سردی آ جاتی ہے. اس کے برعکس جب خشکی ادھر لوئر پول میں آئے گی تو سرخ رنگ ادھر آ جائے گا، سیاہ ادھر جا کے تو سردی کو انڈیکیٹ کرنا شروع کر دے گا. یہ زمین گھومتی ہے، اپنا ایک چکر ایک سال میں پورا کرتی ہے، اور یہ گھومنا اور موسموں کا گریجولی تبدیل ہونا اس چیز کا ثبوت ہے کہ زمین گول ہے. اگر زمین گول نہ ہوتی، چپٹی ہوتی، تو موسم یکا یک ہی تبدیل ہو جایا کرتے. یہ اس کا مرکز ہے،
मरकज में निकल और आयरन ठोस हालत में मौजूद हैं और इनके इर्द गिर्द पिघला हुआ लोहा है। यह हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे कि इनकी अहमियत क्या है। अब देखने वाली चीज़ यह है, यहाँ से आपने परपेंडिकुलर ये लिया, ये आ गई इस जगह पर, गर्मी और रोज की तरफ जा रही है लेकिन खुश्की जवाल की तरफ आ रही है। यहाँ से हमने देखना है कि ये कितने परसेंट एक खुश्की है और कितने परसेंट गर्मी है। अगर एक मरीज इस जगह पे खड़ा हो, जो मौसम आपसे बाहर चल रहे हैं यही मौसम इंसान के अंदर भी चल रहे हैं, तो हम उसको तशखीस करेंगे कि इस आदमी को गर्मी भी है और खुश्की भी। लेकिन यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता पीछे की तरफ नहीं है, आगे की तरफ है, तो हम उस मरीज की गर्मी बढ़ाएंगे। जब गर्मी बढ़ेगी ये खुश्की कम होती जाएगी, यहाँ से आते हुए ये काम आगे को चलता जाएगा। नतीजा क्या होगा कि खुश्की यहाँ से जवाल पजीर हो जाएगी और गर्मी भी जवाल पजीर हो जाएगी, और इसी सफ़र के दौरान जब ये ख़त्म हो जाएंगी तो तरी की कैफियत भी आ जाएगी और सर्दी की कैफियत भी आ जाएगी। हम अमली ज़िंदगी में ये करना चाहते हैं कि गर्मी से एकदम छलांग लगाकर सर्दियों में आना चाहते हैं, ये मुमकिन नहीं। सख्त गर्मी खुश्की और सर्दी तरी के दरमियान एक मौसम गर्मी तरी का भी आता है। जब तक वो गर्मी तरी हम अडॉप्ट नहीं करेंगे, उसको मद्देनजर नहीं रखेंगे, इलाज चल नहीं सकेगा। इसको दोबारा समझ लें, ये सब्ज रंग के जो महीनों के नाम लिखे गए हैं ये अपर पोल के मुताबिक हैं, और ब्राउन रंग में जो नाम लिखे गए हैं ये लोअर पोल के मुताबिक हैं। अगर हम लोअर पोल से कैलकुलेट करना शुरू करेंगे तो ये मौसम इसके मुताबिक हम इसको कैलकुलेट करेंगे, और अगर हम इसको यहाँ से कैलकुलेट करना चाहेंगे तो फिर हम यहाँ से करना चाहेंगे। अपर पोल और लोअर पोल, इन दोनों के मौसम एक दूसरे से उलट होते हैं। अगर दुनिया में किसी जगह पे किसी टाइम पे गर्मी है तो उसी वक्त उन्हीं दिनों में किसी जगह पे सर्दी भी होगी। अगर यहाँ खुश्की है तो उसके मुकाबल तरी भी होगी। अब जोड़ा गर्मी और तरीका है, खुश्की का सर्दी के साथ है। इस असूल को आप समझ लें, यह तीर के निशान के साथ चलना ही नजात का रास्ता है, तशखीस के लिए भी और इलाज के लिए भी। यही फन है, यही तिब का असूल है, यही कानून मुफरद अदा है। इनको डायग्राम बनाकर आपको बता दिया है, इसे आप समझ लें, इसमें हमेशा ही फायदा होता है। ये देखें, ये जनवरी है, ये फरवरी है, इन 2 माह में सर्दी और खुश्की, इनका ज़मीन पर गलबा होता है यहाँ से लेके यहाँ तक। इसके बाद ये खुश्की और गर्मी के 2 माह हैं, मार्च और अप्रैल। ये मई और जून, यहाँ खुश्की ज़्यादा थी, गर्मी कम थी। यहाँ आके गर्मी बढ़ गई, खुश्की कम हो गई। ये अगले 2 माह, जुलाई और अगस्त, ये गर्मी और तरी के हैं। गर्मी ज़्यादा है, तरी उससे कम है। ये सितंबर और अक्टूबर, 2 माह में गर्मी कम हो गई, तरी ज़्यादा है। ये गर्मी तरी तरी गर्मी में बदल गई। नवंबर और दिसंबर में तरी और सर्दी का गलबा है, और इसी तरह जनवरी और फरवरी में सर्दी और खुश्की का गलबा है। देखने वाली और समझने वाली बात इसमें यह है कि दोनों कैफियत इकट्ठी नहीं बदलती, हमेशा एक कैफियत बदलती है। जैसे ये खुश्की और गर्मी थी, इसमें से ये खुश्की कम हो रही है, गर्मी बढ़ रही है। गर्मी के बढ़ने से
खुश्की अपनी जगह पर कायम रही, लेकिन गर्मी कम से हो गई, शिद्दत इख्तियार करते हुए गर्मी खुश्की में चेंज हो गई। यहाँ से गर्मी खुश्की से जब ये बढ़ती रही तो नतीजे में क्या हुआ कि गर्मी अपनी जगह पे ऊपर कायम रही, लेकिन खुश्की ख़त्म हो के उसकी जगह तरी आ गई। अब यहाँ से ये सर्दी बढ़ रही है, ये यहाँ तक, लेकिन गर्मी के असरात से ये तरी बढ़नी शुरू यहाँ से हुई। जब यहाँ से बढ़नी शुरू हुई तो पहले वही मौसम जिसमें गर्मी और तरी थी, यहाँ तरी और गर्मी आ गई। तरी और गर्मी के बाद ये देखें, यहाँ से ये सर्दी बढ़नी शुरू हुई। इसके असरात से तरी जो थी वो अपनी जगह पर कायम रही, लेकिन गर्मी सर्दी में चेंज हो गई। इसी तरह दोनों कैफियात एक दूसरे पर असर करते हुए एक दूसरे को जायल करती हैं। कुछ अरसे के लिए वो दोनों का हासिल जवाब उनके हक में रहता है, और एक हद के बाद वो अगली कैफियत गालब आ जाती है। यही असूल है, यही कानून है। आपको मेरी बातें सुनते हुए इनमें कुछ कन्फ्यूजन होगी, लेकिन ये कन्फ्यूजन सिर्फ इस वजह से है कि आप इसको अच्छी तरह भी समझ नहीं सके। जब आप इस पर गौर करेंगे, ये आपको समझ आ जाएगी, तो ये कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी और आपको इसका असूल समझ आ जाएगा। अस्सलाम वालेकुम।